अगर आपको भी चाहिए बड़े यूट्यूबर की तरह मोशन बैकग्राउंड और साउंड इफेक्ट्स जिसे आप अपने वीडियोस में यूज़ करके अपने वीडियोस को बेटर बना सको, तो मैं दूंगा मोशन बैकग्राउंड एंड साउंड इफेक्ट्स बिल्कुल फ्री में। तो कुछ इस टाइप से स्मूथ मोशन बैकग्राउंड होंगे। और इससे और मज़े की बात बताऊं तो टोटल 120 प्लस मोशन बैकग्राउंड है। एक ही बार में डाउनलोड करो और पूरी लाइव यूज़ करो। तो छोड़ दो आप गूगल पे सर्च करना कि डाउनलोड मोशन बैकग्राउंड, क्योंकि आपने बस सिर्फ अब ओपन करना है मेरा मेरे वीडियो का डिस्क्रिप्शन, और वहाँ आपको मिल जाएगा 120 प्लस मोशन बैकग्राउंड एंड साउंड इफेक्ट्स का एक प्यारा सा पैक। नहीं मिला ना, इसीलिए कहते हैं वीडियो को पूरा देखा करो। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक के सामने लिखा है प्यारा सा पैक, उसी पे क्लिक करना है और वहीं पे आपको बहुत सारे मोशन बैकग्राउंड एंड साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे। अब आपने उसको डाउनलोड करना है और अपने वीडियो में यूज़ करना है। सिंपल।